सर मेरा YouTube पे चैनल है। हाँ, मैं ऑफिशियली सॉन्ग डालता हूँ, 2-3 महीने पे ऐसे करते रहता हूँ मैं। हाँ हाँ स्पाई म्यूजिक करके मेरा चैनल, आप प्लीज अगर वो कर सब्सक्राइब करवा दो सर। मैं तेरे को एक चीज बताऊंगा, अगर Yes, मैंने sir. कर दिया जी सर। ठीक है ना, तेरे हो जाएंगे, तेरे 1 लाख भी हो जाएंगे, यस सर। लेकिन तेरे व्यूज उतने ही आएंगे। तेरे को कोई मंजूर बात है? नहीं सर, मैं मेहनत करता रहूंगा मैं। समझा नहीं तू? एक होती है देख, एक जनता दी जाती है और एक कमाई जाती है। तेरे को कौन सी चाहिए? क्या बात है, बहुत सर मुझे बढ़िया। कमाना है, मुझे कमाना है सर। ये मुझे तो लोगों का मेरी प्यार चाहिए। देख, मेरी हवा हो जाएगी एक कि भाई मैं आया, ठीक है, मैंने तेरे सब्सक्राइबर बढ़ा दिए, क्यारी ने तो आगे सब्सक्राइबर बढ़ा दिए, बट उसके बाद तेरा चैनल डेड हो जाएगा। तेरे को मंजूर है? नहीं सर। तो कमाना भाई।